आज एलपीजी कंप्रेसर हम लोग फ़िल्टर क्लीन करेंगे। देख सकते हैं एलपीजी कंप्रेसर है, ये सब दोनों फ़िल्टर है। ये वाल बंद करके चारों तरफ का यहाँ से देखिए फ़िल्टर का जो रिलीफ वाला भाल्व लगा हुआ है छोटा छोटा, यहाँ से हम लोग रिलीफ करेंगे तो निकलने लगा। देखिए यहाँ से निकल रहा है, ये वाला भी खोल देंगे, ये भी निकल फ़िल्टर क्लीन हो रहा है। इसमें प्रेशर है, एलपीजी कंप्रेसर।